students, dear friends, teachers, and moms. Today I am going to tell you 3-letter words, and that is of sound A. So sound A का जो pronunciation है वो होगा ए. Sound A का pronunciation होगा ए. So first exercise में pictures are there. So we'll ask students what is this. So बच्चा बताएगा cap. Then we'll write C A P, cap. What is this? B for bat. B A T. What is this? This face is happy or sad? Sad. S A D. What is this? C for cat. C A T. Students like pictures. They like colorful pictures. We should make their teaching easy, interesting. So what is this? This is Coca-Cola can. C A N, can. What is this? A for aunt. A N T, aunt. This is, what is this? F for fan. F A N. What is this? H for hat. Now what is this? T for tap. Tap. Null. M for mat. Chatai. M-A-T, mat. Chatai. So this is man. M-A-N, man. Aadmi. M-A-N, man. Aadmi. What is this? J for jam. J-A-M, jam. So what is this? V for van. V-A-N, van. What is this? This is lap. गोद है ये, lap, गोद. So L-A-P, lap. What is this? This is gall. G-A-L, gall. So लड़की के लिए हम गॉल बोलते हैं. This is R for rat. R-A-T, rat. So we'll make many pictures, then we'll write these 3-letter words so that students will answer as well. So we'll revise C-A-P, cap. B-A-T, bat. S-A-D, sad. C-A-T, cat. C-A-N, can. A-N-T, aunt. F-A-N, fan. H-A-T, hat. T-A-P, tap. M-A-T, mat. M-A-N, man. J-A-M, jam. V-A-N, van. L-A-P, lap. G-A-L, gall. R-A-T, rat. So students, parents, teachers, moms, we have done one exercise. In that exercise we use pictures, and then students recognize the picture, and then we wrote those words. Now I have brought one more exercise for you. In this exercise, these letters are not arranged meaningfully, right? So we have to arrange these letters to make a meaningful word. ये letters को हम meaning ऐसे arrange करेंगे कि एक meaningful word बने, और मैं आपको साथ में उस वर्ड के लिए हिंदी मीनिंग भी दूंगी, और हमें छोटे बच्चों को इंग्लिश और हिंदी साइमल्टेनियसली लेके चलना चाहिए. तभी तो बच्चा जब उन चीज़ों को अपने आसपास देखेगा तो वो इंग्लिश में उस वर्ड को यूज़ करने की कोशिश करेगा. अगर हम बच्चों को बताएंगे ही नहीं कि इंग्लिश में इस वर्ड जो इंग्लिश है इसका हिंदी में ये मीनिंग होता है, तो जब बच्चा हिंदी वर्ड सुनेगा तो वो थिंकिंग कैसे करेगा, वो इंग्लिश वर्ड सोचेगा कैसे? वो तब सोचेगा अगर हम इन हिंदी और इंग्लिश साइमल्टेनियसली लेके चलेंगे. ओके, सो फर्स्ट वर्ड देखते हैं, NAB.
सो हम इसका एक वर्ड बनाएंगे बैन, BAN, बैन। बैन होता है रोक, जैसे जंक फूड पे रोक लगाते हैं, बैन लगाते हैं। स्मोकिंग पे बैन होता है, टबैको पे बैन है। तो बैन का मतलब होता है रोक। और अच्छी हिंदी की बात करें तो निषेध, निषेध। बट छोटे बच्चों को हम रोक कर सकते हैं। सो BAN, बैन। नेक्स्ट वर्ड है BAD, बैड, BAD, बैड। बैड, बैड मीन्स गंदा। सो जो भी चीज़ें आपके आसपास होती हैं और आपको पसंद नहीं है तो आप उसके लिए बैड वर्ड यूज़ करते हैं। टीज़ करना बैड होता है, बड़े लोगों का कहना ना मानना बैड होता है, जंक फूड खाना बैड होता है। नेक्स्ट देखिए ATF, इन हम लेटर्स को अरेंज करेंगे मीनिंगफुली तो हम बनाएंगे FAT, फैट, मोटा, फैट, मोटा। XAF, अब हम इसको मीनिंगफुली अरेंज करते हैं फैक्स, FAX, फैक्स। हम छोटे बच्चों को बताएंगे फैक्स मशीन होती है, फैक्स मशीन होती है, राइट। नेक्स्ट PAM, सो हम करते हैं MAP, मैप, MAP, मैप, नक्शा, ठीक है। सो मैप नक्शा होता है, इंडिया का मैप हो सकता है, वर्ल्ड का मैप हो सकता है, हरियाणा का मैप हो सकता है, लाइक दैट। नेक्स्ट देखिए ANP, PAN, PAN, पैन, PAN, पैन, बर्तन, राइट। इट्स अ काइंड ऑफ यूटेंसिल, हम छोटे बच्चों को बर्तन बताते हैं, पैन। सो TAP, टैप भी वर्ड होता है, लेकिन मैं यहाँ पे एक नया वर्ड देना चाह रही हूँ, PAT, पैट, PAT, पैट। थपथपाना, PAT, पैट, थपथपाना। सो जब कभी भी बच्चे अच्छा काम करते हैं वी शुड पैट देम। सो वेन एवर दे आर डूइंग गुड वर्क, आइदर इट इज़ अकेडमिकली और इट इज़ बिहेवियर वाइज, राइट, वी शुड पैट देम। इनसे उनका एनकरेजमेंट होता है, उनका मोरल बूस्टअप होता है। नाउ NPA, सो NAP, नैप, NAP, नैप, NAP, नैप, नैप झपकी। जैसे दिन में हम थोड़ी सी हमारी आँख लग जाती है, आँख लगना भी कहते हैं, झपकी, जब हमें नींद आ रही होती है तो हम झपकी वर्ड यूज़ करते हैं, NAP, नैप। नाउ DLA, सो LAD, लैड, LAD, लैड, लैड, लड़का, ठीक है। हमने इससे पहले एक्सरसाइज में किया है गॉल, गॉल किया है हमने। सो गॉल का अगर हम जेंडर चेंज करेंगे तो लैड होता है, राइट। सो गॉल मीन्स गर्ल एंड लैड मीन्स बॉय। सो आप अपने बच्चों से ये भी कहो कि बेटा आर यू गर्ल और आर यू लैड, सो उनको ये नया वोकैबुलरी मिलेगा। सो LAD, लैड, लड़का। सो AGP, but it is GAP, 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 गैप, छिद्दा। कोई भी चीज़ जिसके बीच में डिस्टेंस होता है तो हम कहते हैं गैप। आपने गैप टीथ देखे होंगे, काफ़ी लोगों के टीथ के बीच में गैप होता है, गैप टीथ। सो GAP, गैप, छिद्दा। इट्स लाइक PAS, बट हम इसके लिए एक मीनिंगफुल वर्ड बनाएंगे SAP, सैप, SAP, सैप, SAP, सैप, पौधों का रस। जब कभी भी कोई तने को डैमेज करता है कुल्हाड़ी से या एक्स से, तो वहाँ से जो पानी निकलता है, तनों से जो पानी निकलता है, टहनियाँ हम तोड़ते हैं, टहनियों से जो पानी निकलता है उसको हम सैप कहते हैं। सो पौधों का रस, टहनियों का रस, तने का रस, दैट इज़ कॉल्ड सैप, SAP, सैप, पौधों का रस। नाउ MAD, मैड। आप लोग मैड एंगल्स तो नहीं खाते? सो मैड एंगल्स जंक फूड है, हमें नहीं खाना चाहिए, राइट। अगर आप मैड एंगल्स खाते हैं तो इट मीन्स आप मैड हैं और आपको मैड नहीं बनना, आपको बैड नहीं बनना, आपको गुड बनना है, राइट। सो इट्स लाइक MAD, मैड, और पागल इसका मीनिंग होता है। सो स्टूडेंट्स, हमने इससे पहली बार एक्सरसाइज में 16 वर्ड्स किए, इस एक्सरसाइज में भी हमने 12 वर्ड्स किए हैं। सो अप्रॉक्सीमेटली 30 वर्ड्स हमने साउंड ऑफ A को लेके किया है, 3 लेटर वर्ड्स को लेके किया है।
सो आप बच्चों की इस प्रकार प्रैक्टिस करवाइए। रीअरेंज करने के लिए आप उनको काफ़ी सारे वर्ड्स और दे सकते हैं, आप पिक्चर्स बना सकते हैं और इस साउंड की और भी ज़्यादा प्रैक्टिस करवा सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, आपके बच्चों को आप और भी अच्छे ढंग से पढ़ा पाएंगे। थैंक यू।